अच्छा, मैं वीडियो बनाना नहीं चाह रहा था, लेकिन कमेंट सेक्शन के अंदर जो है ना, लोगों ने बार-बार, क्योंकि सर्दियाँ आ गई हैं, तो बार-बार ये क्वेश्चन पूछ के ना, तो मुझे मजबूर किया ये वीडियो बनाने में। तो बेसिक क्वेश्चन ये है कि सर्दियाँ आ गई हैं, तो छाती की जकड़न है और खांसी हो रही है, तो डॉक्टर साहब कोई अच्छे से जो है ना वो सिरप बता दें जो। तो मेरे प्यारे पाकिस्तानी अवाम, जो है एक चीज़ ज़हन में रखें कि हर खांसी का इलाज जो है वो सिरप नहीं है, और हर खांसी के लिए जो है वो दवाई की ज़रूरत भी नहीं होती। कुछ जो छाती की बीमारियाँ होती हैं वो खुद ही ठीक हो जाती हैं अपना टाइम लेके। उसके अंदर आपने सिर्फ अपनी हाइड्रेशन अच्छी रखनी होती है, और जो है नेबुलाइज़ वगैरह आप कर सकते हैं, वो भी नॉर्मल सलाइन से। बाकी जो खांसी आ गई जिसके अंदर अब उसके अंदर अगर आप चेकअप नहीं करवा रहे और सिर्फ़ किसी से जो है वो टिकटॉक पे या यूट्यूब पे आप वो देख के वीडियो और अपने बच्चे को सिरप स्टार्ट करवा रहे हैं, तो उसका फ़ायदा नहीं कर रहे, आप नुकसान कर रहे हैं। क्योंकि खांसी की मुख्तलिफ़ किस्में होती हैं, खुश्क खांसी है, बलगम वाली खांसी है, फिर उसको किस चीज़ की इन्फेक्शन है, उसको टॉन्सिल्स की इन्फेक्शन है, उसकी अपर जो है वो फ्रेंजाइटिस है, उसकी छाती का मसला है, छाती के अंदर फिर कौन-सा मसला है, कोई दमा है, कोई और इन्फेक्शन है, उसको निमोनिया हो गया, उसके हिसाब से उसकी ट्रीटमेंट होती है। तो जो ओवर द काउंटर जो है वो ना कोई कफ सिरप लें, ना कोई एंटीबायोटिक सिरप लें। अपने अगर सर्दियाँ आ गई हैं और आपके बच्चे को कोई मसला हो गया है, तो अपने डॉक्टर से जो है वो रुजू करें, ताकि वो उसकी तशख़ीस करके जो उसकी दवाई बनती है वो उसे दे। ना कि आप जो यहाँ पे वीडियो देखते हैं उसके अंदर एक कफ सिरप होता है, एक एंटीबायोटिक सिरप होता है, एक वो एंटीटसिव दे देता है, एक एंटी एलर्जिक दे देता है, और एक वो ब्रोंकोडायलेटर कोई वो साशे दे देगा, कोई वो आपको नेबुलाइज़ के लिए कोई इंजेक्शन दे देगा ब्रोंकोडायलेटर, जिससे फेफड़े जो हैं वो फूलेंगे। तो इस तरह के जो हकीमी नुस्खे हैं ना, या जो आप लोग बच्चों पे एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, ये ना करें। तो बराए मेहरबानी वो बड़ा ईज़ी है मेरे लिए भी, आपको जो है वो 2-3 किस्म की जो है वो मैं दवाइयाँ दूँ, कोई तो असर करेगी। तो लेकिन इस तरह ना करें, तशख़ीस करके बच्चे के लिए जो ज़रूरी चीज़ है उसको ही लेके चलें।